कैसे हो? आज फिर अपने पास एक मोबाइल आया है वीवो का T2X। इस पे स्क्रीन लॉक लगा हुआ है, देखिए वीवो का T2X। तो सबसे पहले अपने अनलॉक टूल में जाइए। अनलॉक टूल में जाने के बाद में सर्च में दबाइए T2X, इसमें दबाइए। इसमें दबाने के बाद में कस्टम DA 2025 में दबाइए। अब इसके बाद में अपन को जाना है MT6833, इस पर क्लिक करना है और प्लस FRP और फैक्ट्री रीसेट पे क्लिक करना है। देखिए दोस्तों, ऐसा निशान आ गया है। अब इसको पावर ऑफ कीजिए। मोबाइल बंद होने के बाद में डायरेक्ट डाटा केबल लगाना है। वॉल्यूम डाउन की या कुछ नहीं दबाना है, सिर्फ डाटा केबल फंसा देना है। इसमें नहीं ले रहा है तो एक काम करें, वॉल्यूम डाउन और वॉल्यूम की दोनों बटन एक साथ दबाइए। ये देखिए दोस्तों, अपना मोबाइल अनलॉकिंग हो रहा है। ये देखिए 52 सेकंड के अंदर मोबाइल का लॉक ख़त्म हो गया है। अब ये मोबाइल चालू होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मोबाइल का लॉक खुलवाने के लिए बिल बॉक्स होना ज़रूरी है। देखिए दोस्तों, ये मोबाइल अब चालू हो रहा है। वीवो का है T2X 5G। देखिए दोस्तों, मोबाइल का अनलॉक हो चुका है। अब इसको अपन आगे बढ़ाते हैं। ये देखिए दोस्तों, मोबाइल का लॉक खुल चुका है। देखिए दोस्तों, ये वीवो का T2X है, इसका लॉक खुल गया है। हमारे पास काफ़ी टूल है, जैसे कि चिमेरा टूल हुआ और एंड्रॉयड मल्टी टूल हुआ, चीता टूल हुआ और SamFW टूल हुआ। देखिए दोस्तों, मैं इसका मॉडल भी बताता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, वीवो का T2X 5G।